Dear student, in the last lecture we discussed about qualitative analysis. इसमें क्या रहता है? जो अपना जो compound जो given है इसमें कौन सा element present है, that is called the element detect करने का process, which is the qualitative analysis. Here we are going to discuss about quantitative. Quantity. Once element is decided, which elements is found in our compound, but amount of it, percentage of it is how much, to define that process is called quantitative analysis. ये वाला क्वांटिटेटिव एनालिसिस रहेगा. गिवन कंपाउंड में एलिमेंट डिटेक्ट हो चुका, उसका परसेंटेज कंपोजिशन रेशियो कितना है इन द एलिमेंट, दैट इज कॉल्ड क्वांटिटेटिव एनालिसिस. द परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन एन गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड डिटरमाइंड बाय द मेथड बेस्ड ऑन द फॉलोइंग प्रिंसिपल. सो फर्स्ट वन, we will find a percentage of carbon and hydrogen in the given compound. Method of define carbon and hydrogen percentage are estimated in one experiment. The carbon and hydrogen both we can quantitatively decide by only one experiment. A non mass of an organic compound is burnt in presence of excess of oxygen. Oxygen zyada le liya. Yes, yahan pe oxygen sufficient hona chahiye. Organic compound ko burner par we have to burn. Yes, this is a closed tube. Here sample in platinum bottle. Platinum ka बाउल होता है, इसमें अपना वाला सैंपल नॉन मास मीन्स 5 ग्राम 10 ग्राम वी हैव टू टेक. हियर दिस इज कंबशन ट्यूब. हियर वी आर प्रोवाइडिंग प्योर ड्राई एयर विदाउट मॉइस्चर. प्योर ड्राई ऑक्सीजन वी हैव टू पास सो इट कंप्लीटली बर्न्स. एंड कॉपर टू ऑक्साइड मीन्स कॉपर हैविंग प्लस 2 ऑक्सीडेशन नंबर वाला ऑक्साइड. ये वाला क्या करेगा? दिस वन इज ऑक्सीडाइज कार्बन इनटू कार्बन डाइऑक्साइड. यहाँ पे जो कार्बन रहेगा वो कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होगा और हाइड्रोजन रहेगा वो वाटर वेपर में कन्वर्ट होगा रिस्पेक्टिवली. सो इफ गिवन कंपाउंड इज द हाइड्रोकार्बन, सो फॉर्मूला क्या रहेगा? सपोज CXHY. So with sufficient oxygen it burns. So X plus Y by 4 mole oxygen रहेगा, X mole CO2, X plus Y by 4 mole oxygen consume होगा, X mole CO2 and Y by 2 mole water यहाँ पे form होगा. इसके बाद वो आगे चला जाएगा. Now the mass of produced water डिटरमाइन पासिंग द मिक्सचर थ्रू अ वेरी ड्यू ट्यूब कंटेनिंग. यहाँ से ऑक्सीजन आ रहा है, अपना सैंपल ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड बर्न हो चुका है, वेयर कार्बन इज कन्वर्टेड इंटू CO2 एंड हाइड्रोजन इंटू वाटर. इट कम्स हियर, हियर यू सेव्ड ट्यूब विच इज कॉल्ड यू ट्यूब. यहाँ पे एन हाइड्रस मीन्स विदाउट वाटर कैल्शियम क्लोराइड इज फिल अप, देन आफ्टर इन सीरीज अनदर यू ट्यूब इज कनेक्टेड वेयर कॉन्सेंट्रेटेड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन इज फिल्ड देयर एंड एक्सेस ऑक्सीजन विच वॉज नॉट यूज इट विल बी कम आउट एग्जिट फ्रॉम हियर. एक्सेस ऑक्सीजन वहां से निकल जाएगा. यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर आ रहा है. So anhydrous calcium chloride suppose is taken 10 gram
Suppose 100 gram is calcium chloride is here taken. ये पहले से उसका वेट कैलकुलेट किया हुआ है. यहाँ से वाटर इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा. सपोज वाटर 10 ग्राम एब्जॉर्ब होगा तो अपना वाला न्यू मास ऑफ कैल्शियम क्लोराइड 110 रहेगा. सो इनिशियल 100 था, फाइनल 110 हो गया. सो वाटर का मास 10 ग्राम आ गया. All the water molecules will be absorbed here, but carbon dioxide is not absorbing in calcium chloride. Carbon dioxide यहाँ पे absorb नहीं होगा, only water absorb हो जाएगा. Then carbon dioxide comes in second tube where all the carbon dioxide will be absorbed in the solution of potassium hydroxide. Suppose solution initially before experiment is 50 gram, but after experiment which is 65 gram, then we can decide 5 gram carbon dioxide is produced here. Okay, like this. Red YouTube containing anhydrous calcium chloride. Carbon dioxide absorbed in another YouTube in concentrated solution of KOH. These tubes are connected in series one by one. The increase in mass of calcium chloride and KOH gives the amount of water and carbon dioxide which is produced. Yes. So यहाँ पे carbon dioxide how much produce हुआ? So KOH का जो initial mass 50 gram था, last 65 हो गया. So 65 minus 50 means 15 gram more. यह कार्बन डाइऑक्साइड इज प्रोड्यूस. यहाँ पे एनहाइड्रस का मास कितना इंक्रीज हुआ? 100 ग्राम था, 110 हो गया. सो 10 ग्राम वाटर इज प्रोड्यूस. सो वी कैन वे प्रोड्यूस मास ऑफ वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम विच द परसेंटेज ऑफ CO2 एंड वाटर आर कैलकुलेटेड. लेट द मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड. सो यहाँ पे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड लिया हुआ है उसका इनिशियल मास इज सपोज 10 ग्राम. मास ऑफ वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड रिस्पेक्टिवली, यहाँ पे m1 ग्राम वाटर बन रहा है सपोज एंड m2 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है. सो वी कैन डिफाइन स परसेंटेज ऑफ कार्बन यूजिंग दिस फॉर्मूला. यस, सो परसेंटेज ऑफ कार्बन इक्वल टू 12. ये 12 क्या रहता है? एटॉमिक मास ऑफ कार्बन रहता है. एम टू इज मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस्ड. मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड मल्टीप्लाई बाय 100. ये 44 क्या रहता है? मॉलिक्यूलर मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. 44 CO2 का मोलिकुलर मास हो जाएगा. देन एम एम क्या रहेगा? मास ऑफ एन ऑर्गेनिक कंपाउंड विच इज टेकन इन द ट्यूब. नाउ इट गिव्स परसेंटेज ऑफ कार्बन. Now for getting percentage of hydrogen, ये टू क्या रहता है? Yes, molecular mass of hydrogen रहता है. Then m1 produced the mass of water रहता है. So YouTube में से mass निकाला वो. Then multiply by 100. 18 क्या रहता है? Molecular mass of water आ जाएगा. M mass of given organic compound. जो organic compound tube में बन हो रहा है उसका mass in gram. So ये वाला percentage of hydrogen देगा. Okay.
You have to remember this formula. Problem number 12.20. On complete combustion, 0.246 gram of organic compound gave 0.198 gram carbon dioxide. 0.246 gram अपना organic compound बन हो रहा है. ये 0.198 ग्राम CO2 दे रहा है और 0.1014 ग्राम वाटर दे रहा है. डिटरमाइन परसेंटेज ऑफ कंपोजिशन ऑफ कार्बन एंड हाइड्रोजन इन द कंपाउंड. गिवन कंपाउंड में कार्बन और हाइड्रोजन का परसेंटेज कितना रहेगा. सो परसेंटेज वी हैव टू डिफाइन बाय यूजिंग फार्मूला 12. एटॉमिक मास ऑफ कार्बन M2 मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट इंटू 100 अपॉन मॉलिकुलर मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड टेक इन मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड 12 × 0.198 ग्राम इंटू 100 डिवाइड बाय 44 × 0.246 ये वाला 21.95% कार्बन आ रहा है. नाउ परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन 2. मॉलिकुलर मास ऑफ डाइहाइड्रोजन M1 मास प्रोड्यूस मास ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट ऑफ वाटर इंटू 100 अपॉन 18 मॉलिक्यूलर मास ऑफ वाटर एंड टेकिंग मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड. सो 2 × 0.1014 0.1014 ग्राम इज ऑफ वाटर प्रोड्यूस मास टेकिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड मास हियर कॉमन 0.246 ग्राम मॉलिक्यूलर मास ऑफ वाटर 18 सो 4.58% हाइड्रोजन इज प्रेजेंट इन गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड एंड रिमेनिंग परसेंटेज शुड बी ऑफ अदर एलिमेंट्स. बाय यूजिंग दिस मेथड वी कैन डिफाइन ओनली परसेंटेज ऑफ कार्बन एंड हाइड्रोजन यूजिंग दिस फॉर्मूला एंड एक्सपेरिमेंट. फॉर अदर एलिमेंट्स वी हैव टू यूज अनदर मेथड. वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट इट. Now, for getting percentage of nitrogen in the given organic compound. So, there are two methods for estimation of nitrogen. Given organic compound में nitrogen का percentage define करने के लिए, estimate करने के लिए, दो methods is in our syllabus, Dumas method. Dumas is name of a scientist which has discovered this method, Zelda. He was also scientist, Zelda. So in honor of it, two methods is given. So first of all, we are going to discuss about Dumas method. In Dumas method and Zelda's method using, we can define some percentage of nitrogen. The nitrogen containing organic compound when heated with CuO, copper oxide के साथ अपना वाला organic compound burn होगा in atmosphere of CO2. Yes, here CO2 की presence में burning हो रहा है. Yields free nitrogen gas in addition to carbon dioxide in water. Yes, sir. Suppose given organic compound is approximate CX, HY, and Z, carbon X, hydrogen Y, and nitrogen Z. ये वाला organic compound का formula है, which burns with 2X plus Y by 2 mol of cupric oxide consume हो जाएगा. ये वाला x मोल CO2 y by 2 मोल वाटर और z by 2 मोल ऑफ नाइट्रोजन एंड रिमेनिंग 2x plus y by 2 मोल कॉपर रहेगा ये वाले ट्यूब में. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टेक क्यूप्रिक ऑक्साइड गोज. गोज क्या रहता है? वह एक तरह का नेट आ रहा है, जाली बोलते हैं उसको, जाली रहता है. गोज क्या रहता है? वो नेट होता है, एक तरह का मीन्स जाली, CuO
सल्फ्यूरिक ऑक्साइड का। इसके बाद ऑर्गेनिक कंपाउंड विथ कॉपर ऑक्साइड का मिक्सचर रहेगा। उसके बाद कोर्स यू मीन्स इम्प्योर कॉपर ऑक्साइड रहेगा। उसके बाद रिड्यूस हुआ कॉपर मेटल, ये सभी पार्ट इनसाइड द क्यूब बट विच इज कनेक्टेड विथ फर्नेस मीन्स हीटर के साथ कंबाइन रहेगा, उसको हीट मिलता रहेगा। यहाँ पे हीटर होता है वो फर्नेस, यहाँ से जो गैस प्रोड्यूस हो रहा है वो कार्बन डाइऑक्साइड आ जाएगा, वाटर का वेपर आएगा, नाइट्रोजन एंड थोड़ा सा कॉपर मेटल, ये सभी यहाँ जाएगा। ये वाला यहाँ पे वाटर फिलअप किया हुआ है, वो वाटर का ये वाला टैंक यहाँ से वाटर फिलअप कर सकते हैं, वाटर टैंक। हियर इज द मर्क्यूरी सील, यस अवर गैस इज कमिंग थ्रू मर्क्यूरी एंड इट विल बी एब्जॉर्ब इन द वाटर एंड प्योर नाइट्रोजन वी गेट्स हियर। रिमेनिंग कार्बन डाइऑक्साइड वाटर एंड कॉपर विल बी एब्जॉर्ब हियर एंड एज ए बबल नाइट्रोजन विल बी कम्स आउट ओवर द इन द टैंक हियर नाइट्रोजन वी कैन कलेक्ट। यस दिस इज अवर मेथड। ट्रेस ऑफ नाइट्रोजन ऑक्साइड फॉर्म, यहाँ पे नाइट्रोजन का ट्रेस मीन्स नाइट्रिक ऑक्साइड नाइट्रस ऑक्साइड, ट्रेस मीन्स क्या रहेगा, वेरी लेस अमाउंट फॉर्म होगा। इफ एनी आर रिड्यूस टू नाइट्रोजन बाय पासिंग द गैसियस मिक्सचर ओवर ए हीटेड कॉपर गोज, द मिक्सचर ये वाला एब्जॉर्ब हो जाएगा, नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाएगा। द मिक्सचर ऑफ गैसेस ऑफ प्रोड्यूस इज कलेक्टेड ओवर एन एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ KOH, ये वाला वाटर और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर रहेगा, वेयर कार्बन डाइऑक्साइड विल बी एब्जॉर्ब्ड एंड नाइट्रो वाटर ऑल्सो एब्जॉर्ब हियर। नाइट्रोजन इज कलेक्टेड ऑन द अपर पार्ट ऑफ द ग्रेजुएटेड ट्यूब, ये वाला ग्रेजुएटेड ट्यूब रहेगा और ये वाला नाइट्रोजन गैस वी हैव टू एस्टिमेट करना पड़ेगा। देन आफ्टर वी कैन डिफाइन परसेंटेज ऑफ डाई ऑफ अवर नाइट्रोजन इन गिवन ऑर्गेनिक कंपाउंड। नाउ हाउ टू डिफाइन परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन एंड मास ऑफ नाइट्रोजन, लेट द मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज m ग्राम, जो अपना वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट लिया हुआ है उसका मास m ग्राम। सपोज m ग्राम इज टेकन, वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन कलेक्टेड, यहाँ एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ KOH के ऊपर जो नाइट्रोजन गैस कलेक्टेड हो चुका है उसका वॉल्यूम सपोज वी 1 मिलीलीटर आ रहा है। ये एक्सपेरिमेंट T1 केल्विन टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पे हो रहा है, सो एम वी वन एंड टी वन। नाउ प्रेशर इसका P1, सपोज प्रेशर 1 एटमोस्फेरिक प्रेशर पे वी आर कलेक्टिंग दैट, सो सपोज 1 एटमोस्फेयर क्या रहता है, ये वाला एटमोस्फेयर रहेगा P1, 1 एटमोस्फेयर रहेगा इसमें से मीन 760 मिलीमीटर। सपोज गैस का जो प्रेशर है 760 मिलीमीटर सपोज आ रहा है एट रूम टेम्परेचर, सो वी हैव टू कन्वर्ट इनटू STP। STP क्या रहता है, जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर 273 केल्विन आ रहा है और उसका वॉल्यूम वी हैव टू डिफाइन करना है। सो वॉल्यूम ऑफ डाइनाइट्रोजन एट STP इज सपोज V2, टेम्परेचर 273 जीरो डिग्री सेल्सियस रहेगा और अपना प्रेशर P2 760 मिलीमीटर आ रहा है एट STP, ये वाला फिक्स रहेगा। सो वी कैन डिफाइन सर
P1V1 upon T1 equal to P2V2 upon T2. We can define SA. So at STP volume define कर सकते हैं ये वाला P1 during experiment वाला pressure, during experiment वाला volume V1, during experiment वाला temperature T1. So ये वाला STP रहेगा. STP पे प्रेशर P2, वॉल्यूम V2 और टेम्परेचर T2 आ जाएगा. सो वी कैन डिफाइन सब. सो P2 तो 760 फिक्स रहेगा. हियर वाटर के ऊपर जो कलेक्टेड गैस रहता है इसके साथ थोड़ा सा वाटर का वेपर भी आ जाएगा. सो ये वाला P1 इज नॉट प्योर. सो एटमॉस्फेरिक प्रेशर मींस 1 एटमॉस्फेयर लिया हुआ है. इसमें से एक्वियस टेंशन जो वाटर का जो वेपर इसके साथ रहता है उसका प्रेशर यहाँ माइनस करना पड़ेगा. इसके बाद ये वाला वॉल्यूम सही रहेगा. टी वन वी वन एक्सपेरिमेंटली टेके टी वन 760 फिक्स. देन ये वाला टी टू 273 रहेगा. पी टू मीन्स 760 रहेगा. एन टी वन एक्सपेरिमेंटल टेम्परेचर रहेगा. सो वॉल्यूम वी कैन डिफाइन सब. यहाँ पे जो नाइट्रोजन गैस कलेक्ट हो रहा है वो अलग अलग टेम्परेचर पे और अलग अलग प्रेशर पे हो रहा है. सो वॉल्यूम उसका डिफाइन करने के बाद एसटीपी में कन्वर्ट करना होता है. सो इस तरह वी कैन कन्वर्ट वॉल्यूम ऑफ डाई नाइट्रोजन. और जो प्रेशर एक्सपेरिमेंटली रहेगा वो प्योर नहीं रहेगा. क्यों? इसके साथ वाटर का वेपर भी आ जाएगा. कोई भी गैस वाटर के सरफेस पे कलेक्ट हो रहा है सो प्योर गैस के साथ वाटर का वेपर रहेगा रहेगा रहेगा. सो जो टोटल प्रेशर रहेगा इसमें से वाटर का वेपर प्रेशर उसे एक्वियस टेंशन बोलते हैं वो सब्स्ट्रैक्ट करना पड़ेगा. इसके बाद ये वाला पी वन मिलेगा. सो वी नो वन मोल गैस एट एस टी पी एनी गैस एट एस टी पी वेन वी टेक वन मोल सो उसका मास मॉलिक्यूलर मास रहेगा. सो डाई नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर मास 28 ग्राम पर मोल रहेगा. सो 22 मीन्स 22.4 लीटर मीन्स 22,400 मिलीलीटर नाइट्रोजन एट एसटीपी उसका मास 28 ग्राम आ रहा है. सो सपोज डिराइव्ड वॉल्यूम इज वी टू. सो उसका मास एसटीपी पे कितना होगा? सो वी कैन डिफाइन 28 मल्टीप्लाई बाय वी 22,400 मिली नाइट्रोजन मीन्स 28 ग्राम नाइट्रोजन. सो एक्सपेरिमेंटली एट वी टू वॉल्यूम हाउ मच नाइट्रोजन वी गेट्स वी टू अदरवाइज वी ये वाला भी रहेगा. सो 28 इंटू वी अपॉन 22,400 गिव्स प्रोड्यूस मास ऑफ डाई नाइट्रोजन गैस. ये वाला फॉर्मूला अपना नाइट्रोजन गैस जो प्रोड्यूस हुआ ड्यूरिंग प्रैक्टिकल उसका मास डिफाइन करेगा. देन परसेंटेज हाउ कैन वी डिफाइन सर? ये वाला 28 क्या रहेगा? मॉलिक्यूलर मास ऑफ डाई नाइट्रोजन रहेगा. मॉलिक्यूलर मास ऑफ डाई नाइट्रोजन रहेगा एंड वी मीन्स वॉल्यूम रहेगा. वॉल्यूम ऑफ डाई नाइट्रोजन एट एसटीपी देन मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइड बाय 22,400 मिलीलीटर एंड एम क्या रहता है? टेकन मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इन ग्राम. सो ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट जो ऑर्गेनिक कंपाउंड का मास लिया वो. सो ये वाला परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन देगा. दिस इज ड्यूमास मेथड. नाउ वन एग्जांपल इन ड्यूमास मेथड फॉर एस्टिमेशन ऑफ नाइट्रोजन. ड्यूमा मेथड में नाइट्रोजन का
परसेंटेज एस्टिमेट करने के लिए 0.3 ग्राम ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज टेकन। इट गेव 50 मिली ऑफ डाइनाइट्रोजन कलेक्टेड एट 300 केल्विन टेम्परेचर। जो टेम्परेचर एक्सपेरिमेंट ड्यूरिंग 300 केल्विन रहता है और जो कलेक्टेड गैस है उसका प्रेशर 715 मिलीमीटर रहता है। कैलकुलेट द परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ नाइट्रोजन इन द कंपाउंड। और जो कलेक्टेड गैस आ रहा है इसमें से एक्वियस टेंशन एट 300 केल्विन 50 मिलीमीटर रहेगा। सो एक्सपेरिमेंटल कंडीशन क्या था, अपना प्रेशर टोटल जो वाटर के सरफेस पे नाइट्रोजन विथ वाटर वेपर आ रहा है टोटल प्रेशर 715 मिलीमीटर आ रहा है। सो वेपर का टेंशन वेपर का प्रेशर सब्सट्रैक्ट करना होता है। सो ये वाला 700 हो जाएगा। ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट कलेक्टेड गैस का वॉल्यूम 50 मिली आ रहा है। देन टेम्परेचर ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट 300 केल्विन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कन्वर्ट इनटू एसटीपी। सो ये वाला एक्सपेरिमेंट कंडीशन में 50 मिली दे रहा है। सो एसटीपी पे कितना वॉल्यूम देगा। सो एट एसटीपी प्रेशर 760 फिक्स, टेम्परेचर इज फिक्स, यस। सो वॉल्यूम हाउ मच। सो यूजिंग दिस फॉर्मूला P1V1/T1 इक्वल टू P2V2/T2। सो V2 इक्वल टू P1V1/T2/P2×T1 रहेगा। P1 आफ्टर सब्सट्रैक्शन ऑफ 15, सो प्योर नाइट्रोजन गैस का प्रेशर एक्सक्लूडिंग वाटर नॉट इंक्लूडिंग, एक्सक्लूड कर दिया इसमें से माइनस कर दिया 700। देन वॉल्यूम ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट ये वाला V1 50, T2 273, P2 760, एंड T1 300 केल्विन। सो एट एसटीपी डाई नाइट्रोजन प्रोड्यूस गैस वॉल्यूम इज 41.9 मिलीमीटर आ रहा है। इफ एसटीपी पे 22,400 मिली नाइट्रोजन गैस इज टेकन सो मास ऑफ इट इज 28 ग्राम। सो एट 41.9 मिली नाइट्रोजन गैस एट एसटीपी गिव्स हाउ मच। सो 28 × 41.9 डिवाइड बाय 22400, सो 0.0523 ग्राम नाइट्रोजन गैस बाय वेट प्रोड्यूस हो रहा है। बट व्हाट अबाउट परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन, वी नो फॉर्मूला 28 क्या रहता है, मॉलिक्यूलर मास ऑफ नाइट्रोजन, वॉल्यूम ऑफ प्रोड्यूस नाइट्रोजन एट एसटीपी नॉट एट एक्सपेरिमेंटल, यस दिस वैल्यू E200 डिवाइड बाय 22,400। एम क्या रहता है, टेकिंग मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड 0.3 ग्राम ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट टेकिंग मास। सो 28 × 41.9 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइड बाय 22400 एंड 0.3, सो वी गेट्स परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन 17.46% इन द नीट मेनी टाइम्स इन JEE मेनी टाइम्स क्वेश्चन आस्क्ड अबाउट डीमास मेथड एंड ऑल्सो ऑफ जेल्डास मेथड। नाउ वी विल डिस्कस जेल्डा मेथड विच इज ऑल्सो एस्टिमेशन ऑफ, इट ऑल्सो गिवस परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन इन गिवेन ऑर्गेनिक कंपाउंड। वी विल डिस्कस अबाउट इट इन अवर नेक्स्ट लेक्चर। टिल देन बाय।